दमा, अस्थमा यानी श्वास रोग, इसके लिए मैं एक घरेलू नुस्खा आपको बता रहा हूँ, नोट कर लें। आप छोटा पीपल ले लें, जायफल ले लें और काकड़ा सिंगी ले लें। पंसारी की दुकान पर आपको मिल जाएगा, आसानी से बढ़िया क्वालिटी का आप ख़रीद कर ले आएँ। समान मात्रा में लेकर उसका बहुत बारीक पाउडर बना लें और पाउडर बनाकर किसी कंच के बर्तन में उसको रख लें। चौथाई चम्मच शहद में मिला के सुबह और शाम रोगी को रोज़ाना चटाएं, उसके चमत्कारिक परिणाम निकलेंगे। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जाड़े के मौसम में इसका लाभ मिल सके, उसके लिए अधिक से अधिक इस वीडियो को शेयर करें। जय हिंद।